सक्रिय हेबारे लागिछि लघुचाप 24 सुधा अवपात ओडिशार ही सबु जिले में प्रबल वर्षार संभावना। ते बात्या को नहीं जो अपडेट आसूला वर्तमान ओडिशा रे प्रबल वर्षार संभावना रही। क्यों क्यों अंचल को सतर्क सूचना जारी रही एवं वर्षार स्थिति क्यों दिन जाए रही आसतु आलोचना करबा। तेबे ता पूर्व ओडिया न्यूज दुनिया को जमी हेले सब्सक्राइब करी पाखरे आसुवा बेल आइकन टी को प्रेस करनियंतु। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर रे सृष्टि घूर्णिबलय बुधवार लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होईछि। यह आहुरी घनीभूत हेब धीरे धीरे उत्तर पूर्व दिग गति करी 24 तारिख सुधा अवपात रे परिणत हेब। 25 तारिख संध्या सुधा अधिक घनीभूत होई उत्तर पूर्व बंगोपसागर और उत्तर पश्चिम बंगोपसागर पाखरे पहुंचिब। तेबे ओडिशा उपरे एहार विशेष प्रभाव नाही बोली पाणीपाग विशेषज्ञ माने आकलन करुछंती। एहार प्रभाव रे 25 रे भद्रक और बालेश्वर जिले में वर्षा होबार संभावना रही। गोटे किंबा दुईटी जगार प्रबल वर्षा हो पारे बोली आईएमडी डीजी मृत्युंजय महापात्र सूचना देइछंती। तेबे श्री महापात्र कहिसंती सृष्टि होइतिबा लघुचाप क्रमशः उत्तर पूर्व दिगरे गति करी 24 तारिख सकाळ सुधा बा आज अवपात रे परिणत हेबो। परे यह क्रमशः उत्तर पूर्व दिगरे निजर गति जारी रखिबो। यह प्रभाव में दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर रे और निकटवर्ती अंचल में घंटा को 30 रु 40 किलोमीटर वेगर पवन प्रवाहित होउची। शुक्रवार यह बढ़ी 40 रु 50 किलोमीटर वेगर पवन बहिबो। तेबे 24 तारिख सुधा अर्थात आज पवन बेग 50 रु 60 किलोमीटर होबार संभावना रही। प्रवाहित पवन प्रभाव में समुद्र अशांत रहिबो। पूर्व उपकूल और अंडमान निकोबर मत्स्यजीवी को समुद्र जावाक बारण करा जायछि। जेउ माने समुद्र भीतर को जाइछन्ति सेमानकु तुरंत फेरी आसबाकू सूचना दिया जायछि। अवपात अधिक घनीभूत होबार संभावना अछि। एहा प्रभाव में 25 रे भद्रक और बालेश्वर जिले में वर्षा हो। गोटे बा दुईटी जगार प्रबल वर्षार संभावना रही। यह क्यों उपकूल अतिक्रम करिबो अतिक्रम करिबा बेले यार सर्वाधिक प्रभाव कौन रहिबो ताकू ने एपर्यंत कौनसी पूर्वानुमान होइनी। अवपात सृष्टि पर यह आगू बढ़िले यार प्रभाव नहीं अधिक पूर्वानुमान करिहेबो बोली श्री महापात्र कहिसंती। तेबे 24 रे उपकूल ओडिशा और दक्षिण ओडिशा रे घड़घड़ी सह वर्षा हो बोली पाणीपाग विभाग आकलन कहिसंती। 25 रे उपकूल आभ्यंतरण ओडिशा रे वर्षा होई पारे। बालेश्वर रे भारी वर्षा हेबो। 26 रे भी राज्यर विभिन्न स्थान रे वर्षा होबार संभावना रही। निश्चित भाव में वर्षा हेले मध्य ओडिशावासी माने टिके आश्वस्ति पाइबे किंतु एते भी प्रभाव नहीं। बालेश्वर भद्रक जिले में टिके अधिक वर्षा होबार संभावना रही। तेबे एही अपडेट जानिया पई आगु को पाणीपाग आम सहित जोड़ी रही थांतु। आपनकर मतामत जणांतु। से पर्यंत मु रही नमस्कार।